हेलो गाइस, वेलकम बैक। तो नई वीडियो लेकर आ रहे हैं आपके लिए। तो आज की वीडियो होगी इंजन ऑयल के ऊपर, जो कि हम एक्टिवा के इंजन ऑयल चेंज करेंगे। सो हम चेक कर लेते हैं कि इंजन ऑयल कितना है अभी। तो ऑलमोस्ट इंजन ऑयल कम ही है। तो ये हम नट ये वाला खोलेंगे। तो आप देख सकते हैं कि कितना ऑयल गंदा हुआ पड़ा है इसका। हम अच्छे से इसको इंजन को खाली करेंगे ताकि इसका ऑयल पूरा निकल जाए। थोड़ी देर के लिए हम इसे ऐसे रखेंगे ताकि इंजन ऑयल निकल जाए सारा। और देख सकते हैं कितना काला ऑयल है। ये देखिए कितनी डस्ट है इस ऑयल में। तो अभी हम डालेंगे होंडा का इंजन ऑयल। ये जेन्युइन ऑयल है, किसी भी तरह का फेक ऑयल नहीं है। ये मैंने एजेंसी में तो लिया है, होंडा की जो एजेंसी होती है वहाँ से लिया है। तो भाई ये तेल है 800 ml होता है ये। तो चलिए इसको डालते हैं हम। ये नट अच्छे से हम टाइट कर लेंगे। बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं करना है और बहुत ज़्यादा लूज भी नहीं रखना है। अगर लूज रखेंगे तो ऑयल जो है लीकेज रहेगा और ज़्यादा टाइट करने से ये क्रैक भी हो सकता है। तो थोड़ा सा ही टाइट करें, ज़्यादा मत टाइट करें। इसे अच्छे से टाइट करने के बाद हम तेल डालेंगे, इंजन ऑयल डालेंगे इसमें से। तो अभी ये देसी जुगाड़ लगा रहे हैं। यहाँ से हम अंदर में डालेंगे इसके अंदर।
me.